पिता परमेश्वर प्रभु यीशु के नाम से पवित्र आत्मा का शासन का चढ़ आते हैं। इस सिस्टर का चंगाई के लिए मैं प्रार्थना करता हूँ। इनके लंग्स के ऊपर चंगाई को मैं यीशु के नाम से रिलीज करता हूँ, यीशु के नाम से। यीशु ब्रीथिंग का जो प्रॉब्लम है, ब्रेथलेसनेस प्रॉब्लम है, अभी कभी डिस्कनेक्ट करता हूँ यीशु के नाम से। इनके लंग्स के ऊपर पवित्र आत्मा का चंगाई को मैं रिलीज करता हूँ, पवित्र आत्मा का चंगाई को मैं रिलीज करता हूँ। लूक 5:17, लूक 6:19, लूक 8:44 के अनुसार चंगाई इनके लंग्स के ऊपर आना चाहिए यीशु के नाम से, प्रभु यीशु के नाम से। फ्री इन द नेम ऑफ जीसस, अभी के अभी, राइट नाउ, फ्री इन द नेम ऑफ जीसस। Praise God.